यहाँ पे देखो गाइज, मुल्तानी मिट्टी का पहाड़ है ये देखो सामने ही मुल्तानी मिट्टी का पहाड़ है लेह लद्दाख में। मैंने तो और बोतल ले ली। सूरज इस तरह से डूब रहा है यहाँ पे। और व्यू चेक करो आप लोग, कितना बढ़िया व्यू है। वीडियो को साथ ही साथ में शेयर करें। आपको इतने खूबसूरत व्यू दिखाता हूँ फिर भी आप लोग जो है मेरे को फॉलो नहीं करते हो, तो जल्दी जल्दी फॉलो कर लें।